गुस्से में सही बोलना इंसान के बस में नहीं है। सिर्फ अंबिया को ये ताकत है कि वो गुस्से में भी सही बोलते हैं। तो इसलिए जब गुस्सा है तो खामोश हो जाओ। जब वो लहर गुजर जाए फिर अपना गिला शिकवा जिससे भी करना है करो। लेकिन गुस्से की हालत में बड़े से बड़ा वली भी वो ज़रूर दाएं बाएं हो जाता कि इंसान, इसलिए गुस्सा अक़ल को खा जाता है। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम फरमाते थे कि मैं चुप रहने पे कभी नहीं पछताया, मैं जब भी पछताया अपने बोल पे पछताया।